Good morning student, in this video I am going to teach chapter 2nd, video 2nd, 11th standard subject statistic, right? In last video I teach what is a presentation data and the meaning of presentation data and also we can see that the quality, quantity and quality changes, right? And in quantity changes there are two types classification of data. Is one is quantity data and second is so we have seen discrete variable and continuous variable getting in quantity data, and second is quality data. So we have seen in last video. Now we can see that we have also seen the methods of presenting data, getting after that we can see this is our formula, classification of quantity data, right? And classification of quantity data, there are two data. One is discrete frequency distribution and second is continuous frequency distribution, right? In this video we can see discrete frequency distribution. Now start, right? In classification of quantity data there is a two discrete variable and continuous variable. First, discrete variable, a numeric value showing the reception of the of value of observation is called frequency of that observation. A table showing various possible value of discrete variable with the respective frequency is called discrete frequency distribution. For understand, let us consider the following illustration, right? We can see the illustration to understand the discrete frequency distribution, right? After that we can also see the continuous frequency distribution. For example, during a month of May, information regarding the number of accidents per day on a particular road of the city is under, right? एक रोड का डेटा दे रखा है जहाँ पे एक्सीडेंट होते हैं, अबाउट कुछ डी का दे रखा है, राइट? फॉर एग्जांपल उस डेटा के अंदर फर्स्ट ड्यूटी था उसमें 0 एक्सीडेंट, सेकंड डे 1, थर्ड डे 3 एक्सीडेंट, राइट? तो इस तरह कुछ डी का डेटा दे रखा है, मे इज गिवन है, तो मे में जो भी डेज होते हैं उसका डेटा यहाँ पर दे रखा है, कितने एक्सीडेंट कौन से दिन हो रहे हैं, राइट? अब इसको हमें डिस्क्रिप्ट में रखना है, राइट? Now we have to make this type of table, discrete frequency distribution of the number of road accident per day during a month of May, right? So you make this type of table, number of accident x line and jitne isme jo bhi badi value hai, right? For example jo bhi badi value hai 5 hai, I think, right? 5 se bada koi nahi hai, aur स्मॉल जो वैल्यू है जीरो है, राइट? तो हमें इस तरह कुछ वैल्यूज ले लेनी है, राइट? फॉर एग्जांपल 0 to 5, राइट? नंबर ऑफ एक्सीडेंट. नाउ टैली मार्क करना, आपको किस तरह करना है मैं बता देता हूँ, राइट? किस तरह करना है, फॉर एग्जांपल 0 जो है, 0 जितने भी नंबर्स ऑफ कितने भी डेज में 0 एक्सीडेंट हुआ है उसको आप यहाँ पर टिक करना है, एक लाइन बनानी है, राइट? किस तरह बनाना है, एक साइड आप पेज टेक्स्ट बुक ले लो, सॉरी राइट, यहाँ पे एक टेक्स्ट बुक ले लो और जो आपको नोटबुक करना है वहाँ पे लाइनिंग करने आना है. फॉर एग्जांपल आपको फर्स्ट डे है एक्सीडेंट 0 है, तो आपको जो नोटबुक है वहाँ पे एक लाइन बनानी है, राइट? यहाँ पे एक आपको यहाँ पे एक लाइन बनानी है, राइट? फिर सेकेंड डे क्या है, सेकेंड डे वन है, तो आपको कहाँ पे लाइन बनानी है, 1 के सामने यहाँ पे लाइन बनानी है, राइट? और जो भी डेटा यहाँ पे होता जाए उसको टिक करते जाना आप, राइट? आप टिक करते जाओ कि आप भूलो ना, राइट? ये तो छोटे नंबर है, छोटे नंबर तो हमको पता चल जाएगा, बट जब बड़े नंबर्स आएंगे तो आपको वहाँ भूलने के चांसेस होते हैं, इसलिए आप जो भी नंबर आप वहाँ पर टिक कर रहे हो उसको लाइन कर रहे हो यहाँ पर टिक करते जाओ, राइट? थर्ड क्या है, नंबर थ्री आपका कहाँ पर आएगा, या नंबर 3 में यहाँ पे आएगा, राइट? तो आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दो, एक लाइन ड्रॉ करो, राइट? उसके बाद फोर्थ नंबर जो है आपका 2 है, राइट? फोर्थ
डी जो नंबर फोर्थ डी आपका नंबर है टू है, तो टू का जो है आपको टू में जाएगा, राइट। टू में लाइन ड्रॉ करो, इस तरह आप सबको सभी को गिन गिन के आपको लाइन ड्रॉ करना है। फॉर एग्जांपल फाइव एक्सीडेंट जो है सिर्फ दो ही दिन है, इस तरह आप समझ चलेंगे, ठीक। जैसे यहाँ पर मैं गिन लेता हूँ, एक ये फाइव डे एक्सीडेंट, फाइव इस दिन एक्सीडेंट है, एक इधर है, तो दो ही दिन एक्सीडेंट है फाइव का, तो इस तरह यहाँ पे टू लाइन ही ड्रॉ किया है, ठीक। टू लाइन ड्रॉ किया है, इसी तरह सेम एक्सीडेंट चार फोर एक्सीडेंट सिर्फ दो दिन है, ठीक। तो इस तरह आपको टैली ये बना टैली मार्क ड्रॉ करना है, ठीक। तो आप एक तरफ से टेक्स्ट बुक रख सकते हैं और दूसरी तरफ नोटबुक में आप लाइन जो भी नंबर आपको मिले लाइन करते जाओ उसके सामने, राइट। उसके बाद आपको काउंट करना है, ठीक। इसको टोटल यहाँ पे लिख लें और काउंट किया 31, मतलब नंबर ऑफ डेज, राइट। तो आपको नंबर ऑफ डेज मिल जाएंगे। नाउ सी द डिफरेंट बिटवीन मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू ऑफ द वेरिएबल ऑफ रो डेटा इज कॉल्ड रेंज, राइट। रेंज फॉर एग्जांपल मैक्सिमम वैल्यू एंड मिनिमम वैल्यू फॉर इलस्ट्रेशन 5-0 इज इक्वल टू 5, राइट। तो इस तरह आपको ड्रॉ करना है, एक इलस्ट्रेशन है ना, वी कैन सी द इलस्ट्रेशन वन, जिसके आपको अच्छे सी द इलस्ट्रेशन वन जिससे हमें समझ आएगा और अच्छे से। इन अ टेलीविजन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी 500 टेलीविजन सेटअप प्रोड्यूस ड्यूरिंग अ वीक, सैंपल ऑफ 50 टेलीविजन सेट इज ड्रॉन इन दिस टेलीविजन इज एक्सरमाइन द नंबर ऑफ डिफेक्ट पर सेट इज गिवन बिलो, प्रिपेयर अप्रोप्रिएट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, राइट। तो हमें 50 सेट के नंबर्स दे रखे हैं जितने डिफेक्ट्स हैं एक सेट के पीछे। फॉर एग्जांपल फर्स्ट सेट में 0 डिफेक्ट है, सेकेंड सेट में 3 डिफेक्ट है, टू सेट में 2 डिफेक्ट है, राइट। तो सेम हमें टेक्स्ट बुक साइड में रखना है एंड आपको नोटबुक में इस तरह टेबल ड्रॉ करके नंबर ऑफ डिफेक्ट पर टेलीविजन सेट, राइट, एक्स लेना है। आपका नंबर ऑफ वीक वैल्यू 5 है, राइट। आपको सबसे ज़्यादा जो वैल्यू है सेट के पीछे डिफेक्ट वो आप देख सकते हैं 5 है, राइट। एंड 0 से स्टार्टिंग है, तो कोई नंबर्स लिख लेना है। उसके बाद सेम जैसे मैंने पहले कहा वैसे करना है। फॉर एग्जांपल 0 फर्स्ट सेट में 0 डिफेक्ट है, तो आपको 0 के सामने जाना है और लाइन ड्रॉ करना है, सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। आफ्टर दैट सेकेंड सेट पर 3 डिफेक्ट है, तो आपको 3 के सामने जाना है, 1 लाइन ड्रॉ करना है, राइट। इसी तरह आपको 1-1 सभी को टिक करते जाओ और एक एक लाइन ड्रॉ करते जाओ जिसके, राइट। एंड सभी लाइन ड्रॉ होने के बाद, राइट, 4 लाइन हो जाए तो 5 लाइन कर दो, आपको पूरा 5 का मिलेगा, मतलब 5 का सेट बन गया। इस तरह आपको गिनने में आसानी होगी। अगर आप डायरेक्टली लाइन ड्रॉ करते हैं तो शायद आपको गिनना पड़े, इस तरह आप सेट बनाओगे तो सही रहेगा, राइट। सेट बनने के बाद आप लास्ट में अपने काउंट करके लिख सकते हो। लिखने के बाद आपको नंबर ऑफ टेलीविज़न सेट आपको मिल जाएगा जो 50 आंसर है गेटिंग। तो इस तरह आपको ड्रॉ करना है इलस्ट्रेशन वन, राइट। नाउ वी कैन सी द कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे हमने अभी डिस्क्रिप्स देखा, राइट। वी कैन सी द कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। सी अ कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन इज कैरिड आउट व्हेन द वेरिएबल ऑफ रो डेटा इज कंटिन्यूस और अ रेंज ऑफ डेटा इज लार्ज, राइट। फॉर दिस फर्स्ट ऑफ ऑल द नंबर ऑफ क्लास की और क्लास लेंथ सी इज डिसाइडेड, राइट। अगर हमें कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो सबसे पहले हमें के फाइंड करना है एंड क्लास लेंथ सी फाइंड करना है, राइट। जनरली डिपेंडिंग ऑन द रो डेटा एनी नंबर ऑफ 6-15 इज डिसाइडेड, जनरली एनी नंबर 6-15 डिसाइडेड फॉर द नंबर ऑफ क्लास, राइट। 6-15 तक हम डिसाइड करते हैं नंबर ऑफ क्लास। इट शुड बी नोटेड हियर दैट इज एक्सेप्टेड एज ए यूनिवर्सल 10 विच मे बी नॉट बी ट्रू फॉर एनी एवर स्टडी अंडर स्पेशल सर्कमटेंस द नंबर ऑफ क्लासेस मे बी लेस देन 6 और मोर देन 15 ऑल्सो, रेडी। आफ्टर डिसाइडिंग द नंबर ऑफ क्लास द क्लास लेंथ सी डिटरमाइन फॉर ईच क्लास फॉर द पर्पज आर रेंज इज गिवन, राइट। तो वी कैन सी डायरेक्टली example that can understand the whole process, yeah. For example यहाँ पे एक illustration में दे रखा है, illustration example दे रखा है। Let us following illustration classify ungrouped continuous data into the continuous frequency distribution, right? Following are the age of the employee working in a school, right?
तो कुछ एज के एम्प्लॉयज जो स्कूल में वर्किंग करते हैं, फॉर एग्जाम्पल 32 एज, 34, 48, 31, ये सब ग्रुप एज दे रखे हैं जहाँ पे वर्किंग करते, राइट। एंड सपोज वी हैव फॉर्म ए कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ 7 क्लास फॉर्म ए ब्रैकेट, तो हमें क्लास दे रखा है 7 क्लास। नाउ वी हैव टू सी द रो डेटा ऑफ एज ऑफ 50 एम्प्लॉयज, राइट। 50 एम्प्लॉयज का रो डेटा हमें ऊपर दे रखा है। अवर स्कूल इज गिवन हियर, द एज ऑफ द एम्प्लॉयज इज अ कंटिन्यूस वेरिएबल, राइट। जो एज ऑफ द एम्प्लॉयज कंटिन्यूस, राइट, एज रुकती नहीं है, चलती रहती है। वी हैव टू प्रिपेयर अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, द यंगेस्ट एम्प्लॉय, राइट, एंड द ओल्डेस्ट एम्प्लॉय वी हैव टू फाइंड, राइट। हमें यहाँ पे यंगेस्ट एम्प्लॉय मतलब जैसे मैंने ऊपर ही कहा था आपको सबसे छोटा नंबर और सबसे बड़ा नंबर फाइंड करना था। यंगेस्ट एम्प्लॉय जो यहाँ पे नंबर होगा सबसे यंग होगा और सबसे ओल्डर होगा, तो दो नंबर ढूंढना है आपको, राइट। तो नंबर 27 इज़ द यंगेस्ट एम्प्लॉयर है एंड एल्डेस्ट इज 57 एल्डेस्ट एम्प्लॉय, राइट। तो वी हैव फाइंड द रेंज, राइट। तो रेंज टू फाइंड द रेंज वी हैव टू माइनस अपर टू लोअर, राइट। तो 57 इज़ अ एल्डर एंड माइनस 27 इज 30 ईयर्स वी हैव फाइंड, राइट। डेटा ऑफ डिवाइडिंग द 7 क्लास, हमें 7 क्लास में डिस्ट्रीब्यूट करना है इस 30 को, तो वी हैव टू फाइंड लेंथ ऑफ क्लास सी, क्लास लेंथ हमें क्लास फाइंड करना है, तो रेंज अपॉन नंबर ऑफ क्लास, राइट। हमें नंबर ऑफ क्लास या तो क्वेश्चन में दे देगा एंड लेंथ दे देगा, दोनों में से हमें और रेंज हमें फाइंड करने का, और ये लेंथ ऑफ क्लास या नंबर ऑफ क्लास हमें क्वेश्चन में दे रखेगा, राइट। तो हमें इस तरह कुछ मिलेगा, राइट। 4.25 वी हैव टू टेक 5, राइट। तो हमें 5 क्लास लेना है। नो द वैल्यू ऑफ क्लास लेंथ इजली टेक ए पॉजिटिव इंटीजर, एंड वी कैन सी सी इज इक्वल टू 4 या 5, राइट। हमें पॉजिटिव लेना है तो हम 4 या लेंगे या 5 लेंगे, बट हम 4 लेंगे तो जो वैल्यू कम हो जाएगी, राइट। फॉर एग्जाम्पल सी, बट इफ वी हैव टेक सी सॉरी सी इज इक्वल टू 4, देन के इंटू सी सी इंटू के इज इक्वल टू 4 × 7 इज 28, विच इज लेस देन रेंज वैल्यू, राइट। जो वैल्यू रेंज वैल्यू से कम हो जाएगी, हमें अपर चाहिए, राइट। हमें जैसे हम कोई ड्राइंग भी करते हैं, जैसे कोई हम ग्राफ बनाते हैं, हमें एक्स वैल्यू वाई वैल्यू पर रखनी है, तो हम ज़्यादा नंबर्स लेते हैं कि उस नंबर के अंदर आ जाए, हम कम नंबर लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल हमें 10 की वैल्यू पे लाइन ड्रॉ करनी है और हम सिर्फ 9 तक लेंगे, तो कहीं ना कहीं हम 10 के वैल्यू पे लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पे हमें बिगर लेना है, मतलब हमें कि कुछ रह जाएगा चलेगा पर हमें बिगर लेना है। देयरफॉर वी हैव सी इज 4 इज इक्वल नॉट पॉसिबल, नाउ वी कैन इफ नाउ इफ सी इज इक्वल 5, देन सी इंटू के इज 5 × 7 इज 35, राइट। तो बिगर वैल्यू चल जाएगी, कटिंग आफ्टर डिसाइडिंग के सी इज इक्वल 5 मतलब, राइट, मीन्स क्लास ऑफ लेंथ इज इक्वल 5 एंड के मीन्स नंबर ऑफ क्लास, राइट, इज 7, तो वी हैव टू सी इट कॉन्टेंस स्मॉलेस्ट वैल्यू 27, सो दैट वी इज लोअर लिमिट 27, राइट। हमारे पास 27 सबसे यंग एज है, तो वी कैन सेट 25 इज, राइट, लिमिटेड 25। आफ्टर वी हैव 5, आफ्टर वी एड लेंथ ऑफ क्लास लेंथ 5 टू देन अपर लिमिट इज 13, देन फोर वी मेक द फर्स्ट क्लास इज 25 to 30, राइट। हमारे पास सबसे छोटा नंबर सबसे छोटा एज 27 था, जिसकी वजह से हमें 25 लेना पड़ा, राइट। अगर आपको 22 होता तो आप 20 लेते हैं, राइट। अगर 18 होता तो आप 15 लेते हैं, तो इस तरह 15 लेने के बाद आपको 5 ऐड करना है, आपका क्लास लेंथ है 5 ही है, राइट। आप क्लास लेंथ के हिसाब से 5 जोड़ देंगे, राइट। तो फर्स्ट क्लास जो बना वो 25 to 30, सेकेंड क्लास 30 to 35, उसके बाद आप इसी तरह नंबर आप आगे बढ़ देंगे, राइट। यहाँ पे आपको क्लास दे रखा है 25 to 30, 35 to 35, 35 to 40, 40 to 45, 40 to 45, इस तरह आपको क्लास लेंथ करना है, राइट।
गेटिंग, ये कब करना होता है, जब कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी या नंबर्स कंटिन्यूस हो तब करना होता है। नवमी अगर छोटे नंबर्स हो जैसे हमने फर्स्ट क्लास में देखा राइट, तो उसको हम डिस्क्रीट कहेंगे और इस तरह का जो वैल्यू है उसको हम कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी कहेंगे राइट। तो सेम हमें इसमें ये भी करना है, 25 से 30 के बीच में जो भी नंबर्स हैं राइट, 35 के 20 के बीच में जो भी नंबर्स है उसको आपको फर्स्ट इसमें आएगा राइट। तो उसमें भी आपको 35 जो नंबर है डायरेक्ट सिलेक्ट नहीं करना है आपको, जैसे हमने फर्स्ट क्लास में किया है वैसे ही करना है। जैसे फॉर एग्जांपल 32 जो वैल्यू है किसके बीच में आती है, 30 और 35 के बीच में वैल्यू आएगी, तो हमें 30 पे लाइन ड्रॉ लाइन बनानी है राइट। सेम वे सेकेंड जो एज है वो 34 का है राइट, तो 34 का वैल्यू कहाँ पे आता है, किसके बीच में आता है, 32-35 के बीच में आता है, तो हमें यहाँ लाइन ड्रॉ करनी है। सेम इन थर्ड जो वैल्यू है 48 है, 48 की वैल्यू कहाँ पे आएगी, 45-50 के बीच में, तो वहाँ पे लाइन ड्रॉ करना है। तो इस तरह आपको फिर से सेम प्रोसीजर करना है, आपको लाइन ड्रॉ करते जाना है, एक टेस्ट भी साइड में रखना है, नॉट भी साइड में रखना है, और जो हो जाए उसको टिक कर देंगे, भूल ना जाओ ठीक है। सेम आपको सब लाइन ड्रॉ कर लिया, आप उसको काउंट कर लो और नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ यहाँ पे लिख डालो, नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ आप यहाँ पे लिख दो राइट, और काउंट करने के बाद आपको टोटल ऑफ 50 आ जाएंगे राइट। तो इस तरह आपको कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी भी करनी है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, वी कैन सी नेक्स्ट इलस्ट्रेशन 2 नेक्स्ट चैप्टर, सॉरी नेक्स्ट वीडियो। गुड इवनिंग, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।